हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं मैजिकल ब्यूटी टिप्स और मैं हूं नूर। आज हम बात करेंगे स्नोरिंग के बारे में, जिसको हम खराटे लेना भी कहते हैं। खराटे लेना एक आम मसला बन गया है। दुनिया भर में हर 5 में से एक शख्स को ये मसला है। 45% मर्द और 30% औरतें खराटे के मसले से दो चार हैं। खराटे लेते वक्त कभी कभी ठीक से सांस लेने में तकलीफ भी होती है और 10 सेकंड के लिए हम सांस भी नहीं ले सकते और इसी दौरान जिस्म को ठीक से ऑक्सीजन भी नहीं मिल पाती और ऐसे में इंसान नींद से उठने के बाद भी सुस्ती, कमज़ोरी और चिड़चिड़ापन जैसे मसाइल फील करता है। तो फ्रेंड्स, आइए अब हम जानते हैं कि आप खराटे लेने के मसले से कैसे बच सकते हैं। यहाँ मैं आपको कुछ होम रेमेडीज़ बताऊंगी जिसकी वजह से आप बहुत फ़ायदा हासिल करेंगे और आपके खराटे हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे। हल्दी एक बहुत ही ज़बरदस्त एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक एजेंट होता है। रात को सोने से आधा घंटा पहले एक गिलास गर्म दूध में 2 छोटे चम्मच हल्दी के मिलाकर पिएं और ऐसा रोज़ाना करने से आपको खराटे से निजात मिलेगी। नेक्स्ट है जैतून का तेल। जैतून का तेल एंटी इन्फ्लेमेटरी ऑयल है। ये सूजन को रोकता है, ये सांस की नाली के टिश्यू को आराम पहुंचाता है और स्वेलिंग को कम करके हवा के लिए खुला रास्ता बनाता है। सोने से पहले आधा चम्मच शहद का और आधा चम्मच जैतून के ऑयल का मिक्स करके पीने से आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। लहसुन को सरसों के तेल में गर्म करके रख लें। रात को सोने से पहले गले और सीने पर मसाज कर लें। इससे सांस लेने वाली रुकावट दूर हो जाएगी और खराटों से निजात मिलेगी। नेक्स्ट है रात को सोने से पहले पुदीने के तेल, पानी नहीं तेल, पुदीने के तेल के 2 कतरे 1 गिलास में पानी लेकर डालें और गरारे कर लें। इससे भी खराटे दूर हो जाएंगे। पर ध्यान रहे इस पानी को अंदर नहीं निगलना और ऐसा तब तक करते रहें जब तक आपके खराटे आना बंद ना हो जाएं, यानी कि रोज़ाना करें। इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। नेक्स्ट है रात को सोने से पहले गर्म पानी में शहद मिलाकर पिएं, तो इससे भी खराटे दूर हो जाते हैं। नेक्स्ट है रात को सोने से पहले गर्म पानी में कुछ 1 चम्मच नमक डालकर उससे गरारे भी कर लें। ऐसा आप रात को सोने से पहले और सुबह उठ के करें, जिससे खराटे से निजात मिलेगी और आप ठीक हो जाएंगे। नेक्स्ट है क्लैरिफाइड बटर, जिसको हम देसी घी भी कहते हैं। इसमें कुछ मेडिसिनल प्रॉपर्टी होती है जो हमारे बंद नाक को खोलने में मदद करती है। थोड़े से देसी घी को गर्म करके रात को सोने से पहले अपने नोज में कुछ कतरे डाल लें। ऐसा करने से भी आपको खराटे से निजात मिलेगी। फ्रेंड्स, इनके अलावा आप अपने लाइफस्टाइल में चेंज करके भी खराटे से निजात पा सकते हैं। जैसे आप एक ही पोजीशन में सोने के आदी हैं तो करवट बदल कर सोएं। फ्रेंड्स, अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो आप अपना वज़न भी कम करें। अगर आप नशा करते हैं जैसे तंबाकू, सिगरेट, गुटखा, शराब, तो उनसे भी परहेज़ करें। फ्रेंड्स, अगर आप सोने के लिए नींद की गोलियां लेते हैं तो उनको लेना भी बंद कर दें। सोते वक्त सर को थोड़ा सा ऊंचा करके सोने से भी खराटे से निजात मिलती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी खराटों का मसला है तो उससे निजात पाने के लिए आज से ही कोशिश शुरू कर दें। और ये घरेलू नुस्खों से बनी हुई ये मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।